This morning I want to speak to you. You cannot be Christian without being effective. और आज के सवाल में जो आपसे बात करने वाला हूँ वो ये है कि आप बिना प्रभावशाली हुए आप मसीही नहीं बन सकते. Every Christian has to be effective. और हर एक मसीही को प्रभावशाली बनना है. If you are in this world, you are born to make a change in the society. अगर आप इस दुनिया में हैं तो आप समाज में बदलाव लाने के लिए जन्मे हैं. You are born to create a difference. और आप बदलाव लाने के लिए जन्मे हैं. If your life is not impacting somebody, अगर आपके जीवन किसी को प्रभाव नहीं डालती, yeah, your life is useless. आपका जीवन बेकार है. Even animal lives like that, you know. यहाँ तक कि जानवर भी ऐसे ही रहते हैं. For themselves. और वो अपने लिए जीते हैं. When they are hungry, they will go and grab food and eat and sleep. और वो अगर भूखे हैं जाते हैं खाना खाते हैं सो जाते हैं वापस. But God has created us not as animal. और परमेश्वर हमें जानवर के समान नहीं बनाया. We are human being created in the image of God. और हम मनुष्य जाति हैं परमेश्वर के प्रतिरूप में. Friends, our life has to be effective and it should be influencing others. और मित्र हमारे जीवन को प्रभावशाली बनना है और दूसरे को प्रभावित करने वाला होना चाहिए. It should be a wonderful virus which is spreading to everyone. और ये बहुत ही अच्छा वायरस होना चाहिए जो सब तरफ फैल रहा है. It should be a glorious life. और ये एक महिमामय जीवन. Other person must be getting benefit from your life. और दूसरा व्यक्ति आपके जीवन से उन्हें कुछ लाभ मिलना चाहिए. And that is what Christian life is all about. और यही मसीही जीवन है. I see many people, they don't have joy in the life. और मैं देखता हूँ बहुत सारे लोगों के अंदर आनंद नहीं. They feel strengthless. और वो अपने जीवन में सामर्थ्य के बिना no excitement in the life. कोई भी उत्साह नहीं है उनके जीवन. Or you see, you know, 6 o'clock morning, you see their face, it is like 12 o'clock morning. और 6 बजे उनके चेहरे में आप देखेंगे तो लगेगा कि 12 ही बज रहा है. 3 o'clock also it is 12 o'clock. 3 बजे भी 12 बज रहा है. You know, they are so gloomy. और वो हमेशा उदास रहते हैं. The main purpose of life is to live. और जीवन का मेन सबसे मुख्य उद्देश्य वो है जीना. Hallelujah. Hallelujah. Live your life. अपने जीवन को जिए. God has created. You know, God created. God made everything. और परमेश्वर ने सब कुछ बनाया. He made animals. उन्होंने जानवर बनाया. He made trees and fruits. और उन्होंने फल और पेड़ बनाए. He made grains. और उन्होंने सारे अनाज बनाए. He made everything. ने सब कुछ बनाया. And then he created human being. और उसके बाद उसने मनुष्य को बनाया. So that go and enjoy. और इसलिए जाइए और आनंद मनाइए. Your provision is already made before you were made. और आपके बनने से पहले आपका प्रबंध हो चुका है. Hallelujah. Hallelujah. God made everything and then he placed you there. और परमेश्वर सब कुछ बनाया तब आपको उनके बीच में रखा. But we are so worried. लेकिन हम बहुत चिंतित रहते हैं. Oh, we cannot live our life. Oh, हम इस जीवन को जी नहीं सकते. We are not living an effective life. हम एक प्रभावशाली जीवन नहीं जी रहे. And many times we call ourselves Christians. और हम बोलते हैं कि हम एक मसीही हैं. No, Christians are those who are born to create differences in the society. Oh, नहीं, मसीही सिर्फ वही है जो समाज में बदलाव लाने के लिए जन्मे हैं. Your life must have a change and your change must change others. और आपके जीवन में एक बदलाव होना चाहिए और आपका बदलाव दूसरों को बदलना चाहिए. Yesterday I was watching a video. और कल मैं एक वीडियो देखा. And I shared in our staff's group. और मैंने अपने स्टाफ के एक ग्रुप में भेजा. This one guru is there. और एक गुरु है. And somebody, one young man comes to the guru. और एक गुरु के पास एक जवान व्यक्ति आता है. Guru. और वो गुरु से पूछता है. Oh guru, I have lot of problems in my job. Oh guru, मेरी नौकरी में बहुत सारी समस्याएं हैं. And guru said. और गुरु ने कहा. I pray that you may lose your job. और मैं प्रार्थना करता हूँ कि तुम नौकरी को खो दो. Because there is a lot of problem in the job, right? उस नौकरी में. He said, no, guru, without job there will be problem also. और वो बोलते हैं नहीं गुरु, बिना नौकरी के तो मुझे समस्या हो जाएगी. See, with job also you have a problem. और नौकरी के साथ आपको समस्या है. When you have a job you have a problem. आपके पास जब एक नौकरी है तो समस्या. When you don't have job you have a problem. आपके पास नौकरी नहीं है तो भी समस्या है. When you have something you have a problem. कुछ है आपके पास तो समस्या है. When you are poor you have a problem. और जब आपके पास कुछ समस्या तो आपके पास समस्या. When you are poor you have a problem. जब आप गरीब हैं तो आप समस्या में हैं. When you are rich you are a problem. जब आप अमीर हैं तो आप समस्या में. You have to pay the tax now. और आपको कर आपको चुकाना है. You have to pay the GST now. आपको अब GST भी आपको चुकाना है. So everybody has a problem. हर एक के पास एक चिंता है. You are unmarried, you have a problem. अगर आप शादीशुदा नहीं है तो समस्या है. And if you are married, अगर आप शादीशुदा हैं, ask Kamal. तो कमल भाई से पूछ लो. ज्यादा समस्या. All is saying more problem. अपन भाई कह रहे ज़्यादा समस्या. I need to check with Bill का. So you are not married, you have a problem. अगर आप शादीशुदा नहीं हैं तो भी समस्या. You are married, you have a problem. शादीशुदा हैं तो समस्या है. You are a child, you have a problem. अगर आप बच्चे अगर आपके पास एक बच्चा है तो समस्या है.
And you are a child, you have a problem. अगर आप एक बच्चे हैं तो भी समस्या है. And you are a parent, you have a problem. अगर माता पिता आप हैं, आपके पास माता पिता. You have children, you have a problem. अगर आपके पास बच्चे हैं तो समस्या है. You don't have children, you have a problem. अगर आपके पास बच्चे नहीं है तो भी समस्या है. The world is full of problems. और ये दुनिया पूरी तरह की समस्याओं से भरी है. The Bible teaches us. बाइबल हमें बताती है. That we are more than victorious. कि हम जयवंत से बढ़कर हैं. With man it is impossible. अब मनुष्य से तो ये असंभव है. But with God everything is possible. लेकिन परमेश्वर से सब कुछ संभव है. Hallelujah. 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 I want to create a culture in our church where we can live even joyfully in spite of so many problems. और मैं एक तरह से संस्कृति बनाना चाहता हूँ कि हमारी कलीसिया में परेशानी होने के बावजूद भी हम हमेशा आनंदित रहें. This is what the Bible says. बताती है मेरे मित्रों. You know, we cannot be gloomy and जीवन में उदासी और हम नकारात्मक नहीं बने रह सकते. You know, sometimes we are so negative and people they want to get challenged from our life, but they want to share their problems. But when they see our face, अरे यार मेरे से ज्यादा इसका problem. और कभी कभी क्या होता है कि लोग हमारे से हमसे अपनी समस्या को बांटना चाहते हैं, लेकिन हमारे चेहरे को देख के हमारी नकारात्मकता को देख के वो बोलते हैं इनके पास तो हम मेरे से ज्यादा समस्या है. And some people live like this. और कुछ लोग इस प्रकार से जीते हैं. जिंदगी एक जहर है जिसे हमें जिंदगी है तो हमें जीना पड़ेगा, ये जहर है तो हमें पीना पड़ेगा. एक पुराना गीत है ना, तो आंटी बोल रही आंटी के जमाने का गीत है. हम लोग का जमाने का तो ढिंका चक्का है ना. तो जिंदगी है तो जीना पड़ेगा और जहर है तो पीना पड़ेगा. They are living life, you know, so boring life. और हम एक बहुत ही बेकार से जीवन जीने लगते हैं. अब और छह फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहता हूँ. The Bible always and always have hope for everyone who has a problem. और बाइबल के पास हर एक के लिए जिसके पास भी समस्या है उसके लिए हमेशा एक आशा है. We don't have to live with a victim mentality. और हमेशा हमें अपने में शिकार मानसिकता के साथ हमें नहीं जीना है. Start living a victorious mentality. लेकिन आप एक विजयी मानसिकता के साथ जिए. Hallelujah. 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 Live with a victorious mentality. और हमारे पास एक विजयी मानसिकता होनी चाहिए. Yes, I have a problem. हाँ मेरे पास एक समस्या है. Yes, there is. I don't have money. हाँ मेरे पास पैसे नहीं है. Yes, it's very hard to live. हाँ ये मुश्किल है जीना. But in Christ, I am more than a victorious. लेकिन मसीह में मैं जयवंत से बढ़कर हूँ. Do not feel like always that you are the only person in this world who is suffering. और आप हमेशा ऐसे महसूस ना करें कि दुनिया में सिर्फ आप ही मात्र इंसान हैं जिनके पास बहुत सारी समस्याएं हैं. Bring your hope and your strength in the work of the Lord. और अपने सारे आशा अपने सारे कामों को परमेश्वर के पास लाएं. And I want to tell you this morning, if you are a Christian, you're supposed to be very effective. और आज चीज को मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप एक मसीही हैं तो आपको बहुत प्रभावशाली बनना जरूरी है. Turn with me to John chapter 1. मेरे साथ खोलिए यूहन्ना का अध्याय 1. Starting from verse 35. और उसका पद 35 से शुरू होता है. John chapter 1 verse 35. यूहन्ना 1 का 35. The Bible says here. बाइबल ऐसे यहाँ बताती है. Now this is John is talking about Jesus, the Lamb of God. और यूहन्ना यहाँ बात करता है कि यीशु एक मेमना है परमेश्वर का. And he is telling, you know, Jesus is from God and is sent in this world and he has sacrificed himself. और वो ऐसे कहता है कि यीशु को परमेश्वर ने भेजा है और यीशु ने अपने आप को हमारे लिए बलिदान किया. So he is talking about Jesus Christ as a divine personality. और यहाँ पे यूहन्ना यीशु मसीह के बारे में दैवीय उसके व्यक्तित्व के बारे में वो बताता है. Verse 35 starts like this. Again, the next day, John stood with two of his disciples. दूसरे दिन पे यहूदा और उसके चेलों में से दो जन खड़े हुए. And looking at Jesus as he walked, he said, "Behold, the Lamb of God." और उसने यीशु पर जो जा रहा था दृष्टि करके कहा, देखो यह परमेश्वर का मेमना है. The two disciples heard him speak, and they followed Jesus. तब ये दोनों चेले उसकी यह सुनकर यीशु के पीछे हो लिए. So the two disciples they heard Jesus, that is John, and John is saying, "Behold, the Lamb of God." और ये जो दो चेले हैं वो यहूना को सुन लिया. यहूना बोलता है कि यीशु परमेश्वर का मेमना है. So these two disciples started following Jesus Christ. और ये जो दो चेले हैं वो यीशु के पीछे चलने लगे. And then verse 38. और उसके बाद 38 पद. And Jesus turned and seeing them following, said to them. और यीशु ने फिर कर और उनको पीछे आने देकर उनसे कहा, What do you seek? तुम किसकी खोज में हो? What do you see? तो
तो किसकी खोज में हो? This morning I want to ask you, what do you seek? और आज इस सुबह मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि आप किसकी खोज में हैं? What do you want from God? और आप परमेश्वर से क्या चाहते हैं? If you have come to the church, what do you seek? अगर आप कलीसिया आए तो आप किसकी खोज में हैं? Why have you come to the church? और आप कलीसिया क्यों आए हैं? Have you come to the church because you have a nice dress this morning and you want to show to the world, look, I have a nice dress? कि अगर आप क्या आप आज की सुबह कलीसिया इसलिए आए क्योंकि आप सोचते हैं आपके पास बहुत सुंदर से कपड़ा है और आप दुनिया को बताना चाहते हैं मेरे पास अच्छा कपड़ा है? Maybe you have done the straightening of your hair. हो सकता है कि आपने अपने बाल को सीधा किया है. You went to Kaya. आप काया गए. And want to show your Maya. और आप अपनी माया को दिखाना चाहते हैं. Why have you come to the church? आप कलीसिया क्यों आए हैं? Jesus is asking the disciples, what do you seek? Why you are following me? और यीशु अपने उन चेलों से पूछते हैं कि तुम किसकी खोज में हो, तुम मेरे पीछे क्यों आ रहे हो? Many of you believe in Jesus Christ. आप इसे बहुत लोग यीशु में विश्वास करते हैं. No, you were born, you are not born in the Christian family. और याद रखिए अगर आप मसीह परिवार में नहीं जन्मे हैं तब भी. Next to you is Hazrat Ansari. और आपके बगल में हजरत अंसारी हैं. Ansari was not born in the Christian family. और अंसारी भाई एक मसीह परिवार में जन्म नहीं लिए। He follows Jesus Christ. लेकिन वो यीशु के पीछे चलते हैं। What do you seek? Jesus is asking. आप यहाँ पे पूछते हैं यीशु मसीह कि तुम किसकी खोज में हो? If you want to live an effective life, अगर आप एक प्रभावशाली जीवन जीना चाहते हैं, you must know what do you want in your life. तो आपको ये जानना है कि आप अपने जीवन में क्या चाहते हैं? Number one, what do you want in your life? सबसे पहली बात कि आप अपने जीवन में क्या चाहते हैं? See your life. अपने जीवन को देखिए. Reflect back in your life. अपने जीवन में वापस से प्रकाश डालें. Number one, understand what do you want in your life. और सबसे पहली बात है आप समझ लें कि आप अपने जीवन में क्या चाहते हैं. What do you want to achieve in your life? अपने जीवन में क्या पाना चाहते हैं? See, many times our life is like a football. और हमारा जीवन बहुत बार एक फुटबॉल की तरह है. I've seen so many young people, their life is aimless, goalless. और मैंने देखा है बहुत से जवान लोगों को उनका जीवन लक्ष्य रहित होता है. You know, somebody hit the football, they go there. और अगर कोई फुटबॉल को मारता है तो उधर जाता है. And somebody hit from there, they go there. अगर वहाँ से मारता तो फिर उधर जाता है. And from there to there. और फिर वहाँ से फिर वहाँ. And there to there. और फिर वहाँ से वहाँ. Hello, they don't have any aim in their life. और उनके जीवन में कोई लक्ष्य नहीं होता. What do you want to do in your life? अपने जीवन में क्या करना चाहते हैं? I don't know. मैं नहीं जानता. What do you want to do next 3 years? और आप अगले 3 साल के बाद क्या करना चाहते हैं? I don't know. मैं नहीं जानता. What about 5 years? और 5 साल के बाद? I don't know. मुझे नहीं पता. What do you want to be in your life? आप अपने जीवन में क्या होना चाहते हैं? I don't know. मैं नहीं जानता. Why did you come to the church? आप पहले से क्यों आए? I don't know. मुझे नहीं पता. I just came. और मैं बस आ गया. Aimless life, goalless life. और लक्ष्य रहित जीवन. Evaluate your life, friends. अपने जीवन का आप निरीक्षण करें. Where were you last year? और पिछले साल आप कहाँ थे? How much you have grown in the Lord? आप अपने आप प्रभु में कितना बढ़ी हैं? You know, God created something for the first day. और परमेश्वर ने पहले दिन से कुछ बनाया. He looked back. और उसने वापस देखा. And he said, it is good. उसने कहा ये अच्छा है. And then he created something else. फिर उसने कुछ और बनाया. And he said, it is good. और उसने कहा ये अच्छा है. And he made something else. और फिर उसने कुछ और बनाया. And he said, it is good. और उसने कहा ये अच्छा है. He made something else. फिर उसने और कुछ बनाया. He said, it is good. उसने कहा ये अच्छा है. Hallelujah. God himself reflects back his thing, he sees, he evaluates his work. और परमेश्वर भी जो काम करता है उसे वो वापस देखता है, उसका निरीक्षण करता है. God evaluates his work. परमेश्वर अपने कामों का निरीक्षण. How much more we have to evaluate our work. और कितना ज्यादा हमें अपने कामों का निरीक्षण करना चाहिए. जब परमेश्वर सब कुछ बनाया, then he created man. और फिर उसने मनुष्य को बनाया, in his own image. अपने प्रतिरूप में. And he put man there. और उसने मनुष्य को वहां रखा. And he said, it is very good. और उसने कहा ये बहुत ही अच्छा है. Hallelujah. Hallelujah. आप बहुत अच्छे. हेलो फ्रेंड्स, यू आर वेरी गुड. मेरे मित्र, आप बहुत ही अच्छे. डिड यू हियर दैट यू आर वेरी गुड? क्या आपने सुना कि आप बहुत अच्छे? बाइबल कहता है कि आप बहुत अच्छे हैं. हालेलुया. हालेलुया. यू आर वेरी गुड. आप बहुत अच्छे. नोबडी स्टिल यू दैट यू आर यूज़लेस एंड आई गुड फॉर नथिंग. और कोई आपको ये ना बोले पाए कि आप बेकार हैं. यू आर वेरी गुड. आप बहुत अच्छे. गॉड हैज क्रिएटेड यू वेरी गुड. परमेश्वर ने आपको बहुत अच्छे तरीके से बनाया. यस, अ गुड पर्सन कैन मेक मिस्टेक्स. हां, एक अच्छा व्यक्ति गलती कर सकता है. This, आप इस बात को समझ लें. The devil, he knows your name. और शैतान आपके नाम को जानता है. But he calls you by your sins. लेकिन वो आपके पापों से आपको पुकारता है. He calls you puppy. आपको पापी बोलता है. He knows your name. वो आपके नाम को जानता है. But he calls you by your sins. लेकिन वो आपको आपके पाप से पुकारता है. And Jesus. और यीशु. He knows your sins. वो आपके पापों को जानता है. But still he calls
you by your name. लेकिन वो फिर भी आपको आपके नाम से पुकारता है. Hallelujah. Hallelujah. Can we give a clap offering to Jesus? Yes, hallelujah. He knows what you say. वो आपके नाम को He knows that how bad you are. वो जानता है कितने बुरे हैं. But still he calls you as a child of God. लेकिन फिर भी वो परमेश्वर के पुत्र के रूप में आपको बुलाता है. Still he says that I will die for you. वो फिर भी कहता है मैं तुम्हारे लिए मरूंगा. Friends, I want to tell you this morning. मित्र मैं आपकी आज ही सिर्फ आपको बोलना चाहता हूं. Evaluate your life. अपने जीवन का निरीक्षण करें. God created man and he said he will be in my image. और परमेश्वर in our image. परमेश्वर ने आप मनुष्य का बनाया और कहा कि मेरे प्रतिरूप में होगा. You know when Eve was created. आपको पता है जब हवा बनाई गई. What Adam was doing? आदम क्या कर रहा था? क्या कर रहा था? Sleeping, right? Right, sleeping. सो रहा था. Because Adam would have said, "Stop, God, don't make Eve." क्योंकि हो सकता है आदम बोलता कि नहीं परमेश्वर रुक जाए मत. Or maybe give me 2-3 options, right? So that I can choose. So God chose the best and gave to Adam. And that's why all those who are married. If you are thinking about Aishwarya Rai or Rani Mukherjee. No, whatever you have got, that's the best for you. Okay? And the Bible says. God made helper for Adam. और परमेश्वर ने आदम के लिए एक सहायक बनाया. सहायक बनाया, okay? सहायक. The woman is to help man. और वो जो एक स्त्री है मनुष्य के लिए बनाई पुरुष के लिए बनाई गई ताकि उसकी मदद करे. Who is bigger? और कौन बड़ा है? The one who is helping or the one who is taking help? और वो जो मदद कर रहा है या फिर वो जो मदद ले रहा है? जो मदद कर रहा है, right? वो ज्यादा स्ट्रॉन्ग है ना, क्योंकि आप मदद कर रहे हैं. जो मदद ले रहा है वो कमजोर है, थोड़ा मदद की जरूरत है, चलो एक दे दिया मदद कर लेंगे, राइट? सो द लेडीज कैन क्लैप फॉर योरसेल्फ, यू आर वेरी स्ट्रॉन्ग. सारी की आपने तालियां बजा सकते हैं. इवॉल्वेट योर लाइफ. अपने जीवन का निरीक्षण करें. इवॉल्वेट योर लाइफ. अपने जीवन का निरीक्षण. सी दैट हाउ गुड थिंग्स दैट गॉड हैज प्लेस्ड इन योर लाइफ. और आप देखेंगे कितने भली बातों को परमेश्वर ने आपके जीवन में रखा है. जीसस आस्किंग द डिसिपल्स. और यीशु चेलों से पूछते हैं, व्हाट डू यू सीक? तुम किसकी खोज में हो? Why are you following me? तुम मेरे पीछे क्यों आ रहे हो? Jesus is asking you this morning. अगर यीशु आपसे ये सवाल आज की सुबह पूछते हैं, Why are you playing guitar? तुम गिटार क्यों बजा रहे हो? Why are you singing? तुम क्यों गा रहे हो? Why are you serving me? क्यों तुम मेरी सेवा कर रहे हो? What do you seek by doing all these things? और तुम इन चीजों को करने के द्वारा क्या खोजते हो? What would be your answer? आपका उत्तर क्या होगा? If you know what you want, अगर आप जानते हैं कि आपको क्या चाहिए, you will achieve what you want. तो आप उस चीज को पा लेंगे जो आप चाहते हैं. If you don't know what you want, अगर आप नहीं जानते कि आपको क्या चाहिए, you cannot achieve anything in life. तो आप जीवन में कुछ नहीं पा सकते. Know your strength. अपने आप ताकत को जानिए. Know your weakness. अपनी कमजोरी को जानिए. Set a goal. आप एक लक्ष्य निर्धारित करें. Learn from others. दूसरों से सीखें. See the life of others. और दूसरे के जीवन को देखें. And see them as you know your mentor. और आप उनको अपने शिक्षक के रूप में देखें. Last week I had a very busy week. और पिछला सप्ताह बहुत ही व्यस्त सप्ताह रहा. I met two prophets coming from Zimbabwe. और जिम्बाब्वे से दो भविष्यवक्ता से मैं मिला. And he was saying that problem today is. और आज जो समस्या वो ये है. The young ministers, they young people, those who are in the ministry, they don't submit themselves to the elders. और आज के सेवकाई में जो जवान लोग हैं वो अपने आप को बड़े लोगों के अधीन नहीं रखते. He said that you pick them and you give them the trainings and you make them to preach and prophesy, but after that they will not submit to you. और वो बोलते हैं कि आप उन्हें काम दे रहे हैं, उनकी सेवकाई करने के लिए वो काम करेंगे, लेकिन वो अपने आप को सौंपते नहीं बढ़ूंगे. And that's why people's strength are not being used together as a team. और इसे लोगों की जो ताकत है वो एक साथ मिलकर समूह के रूप में काम नहीं कर रहा. Because everybody has a strength. क्योंकि हर एक के पास ताकत है. So when you put all the strength together, तो जब आप सारे ताकत को एक साथ लाते हैं, then you can do big big things. तो आप बड़ी बड़ी चीजों को कर सकते हैं. Some doors will be open in the kingdom of God when you comes with the force. और बहुत सारा जो दरवाजा है परमेश्वर के राज्य में वो खुल जाएगा जब आप सामर्थ्य के साथ आते हैं. But when you are going individually, that door will always be shut. लेकिन जब आप अलग-अलग जाएंगे तो वो जो दरवाजा हमेशा बंद रहेगा. So he said that all the young minister, he told me, he was a prophet, he told me,
I prophesy over you, and he told me, go and tell to your church and tell to young people, those who are in the ministry, submit themselves to the leaders. और उन्होंने मुझे कहा कि मैं तुम्हारे को भविष्यवाणी करता हूँ कि तुम जाके बोलो अपनी कलीसिया में कि जो सारे जवान लोग इसकी बकाई करते हैं वो बड़ों के अधीन रहे. Because elders are having experiences in their life. क्योंकि जो बड़े हैं इनके जीवन में अनुभव है. And you have to learn from the experience. और उनके अनुभव से आपको सीखना है. And then he asked me, who is your mentor? और फिर उसने मुझसे पूछा कि तुम्हारा सिखाने वाला कौन. And I told him that I have a mentor in my life. और मैंने उन्हें बताया कि मेरे पास सिखाने वाला है. Everyone must have a mentor in the life. और हर एक के जीवन में एक ना एक सिखाने वाला होना जरूरी है. It's not that if you have learned something, okay, I also have Holy Spirit, you also have Holy Spirit, I can preach, you can preach, you know, oh, we are big now enough, we don't need each other. और ऐसा बोलते हैं कि ओ हम मैं प्रचार कर सकती हूँ, आप प्रचार कर सकते हैं, मेरे पास पवित्र आत्मा है, ओ आप मैं बहुत बड़ा हो चुका हूँ, ऐसे नहीं बोल सकते. You cannot open the door of, you know, the door of blessing from in the kingdom of God with that. और आप परमेश्वर के राज्य में आशीष का द्वार उससे नहीं खोल सकते. You need people around you, my friends. और आपको लोग की जरूरत है मेरे मित्रों. You cannot do everything alone. और सब कुछ आप अकेले नहीं कर सकते. If you go to the bank, you have a locker in the bank. अगर आप बैंक जाते हैं तो वहाँ पे एक लॉकर होता है. Locker has two keys. और लॉकर में दो चाबियां होती है. One key will be with customer. और एक जो चाबी वो ग्राहक के साथ. And other key will be with manager of the bank. और जो उस और दूसरा जो चाबी उस बैंक का मैनेजर के पास. Manager cannot open that locker without the key of customer. और जो मैनेजर है उस लॉकर को अपनी चाबी के साथ और ग्राहक की चाबी के बिना नहीं खोल सकता. And same way, customer cannot open the locker without the key of the manager. और उसी प्रकार से जो ग्राहक है वो मैनेजर की चाबी के बिना लॉकर को नहीं खोल सकता. You need two keys to open one door. और आपको दो चाबियों की जरूरत है एक दरवाजा खोलने के लिए. That is what is ministry all about. Some door you can open by yourself, but some doors you need people with you so that together with the force you can open big doors in the kingdom of God. और मित्रों सेवकाई में इसी प्रकार से है कि आप कुछ चीजों को तो अपने से खोल सकते हैं, लेकिन दूसरे दरवाजों को खोलने के लिए आपको लोगों के साथ और ताकत से खोलने की जरूरत है. What are you seeking in your life? और आप अपने जीवन में क्या खोज रहे हैं? What do you want? आप क्या चाहते हैं? What do you want from Jesus? आप यीशु से क्या चाहते हैं? What do you want from the church? और आप कलीसिया से क्या चाहते हैं? What do you want in the kingdom of God? आप परमेश्वर के राज्य में क्या चाहते हैं? Is your heart beating, you know, as the heart of God? क्या आपका भी दिल परमेश्वर के दिल के समान धड़कता है? And the God says, I don't want to punish people, I want everyone to be saved. और परमेश्वर कहता है मैं नहीं चाहता कि मैं किसी को सजा दूं, लेकिन सब कोई बचाए जाए. Is it that way we are thinking this morning? क्या इसी प्रकार से आज की सुबह हम सोच रहे हैं? Jesus is asking the question, what do you seek? और यीशु यहाँ पूछते सवाल करते कि तुम क्या खोज रहे हो? It does not mean that Jesus was not knowing them. और इसका ये मतलब नहीं कि यीशु मसीह उनको नहीं जान रहे थे. It did not mean that Jesus did not know what is going on in their heart. इसका मतलब ये नहीं कि यीशु मसीह नहीं जान रहे थे उनके दिल में क्या चल रहा है. But the disciples, they were not very clear. लेकिन जो चेले है वो बहुत स्पष्ट नहीं थे. What disciples have to know that what they are seeking, because there are so many things are there in the life, they have to set a priority in the life. और क्योंकि जो चेले है उन्हें नहीं पता था उन्हें क्या चाहिए जीवन में, बहुत सारी चीजें उन्हें लक्ष्य निर्धारण करना था. Friends, if you are not clearly understand what you want in the kingdom of God, मेरे मित्रों अगर आप इस बारे में स्पष्ट नहीं है कि आप परमेश्वर के राज्य में आप क्या चाहते हैं, what are you seeking in the relationship with God, और क्या आप परमेश्वर के साथ जो संबंध है उसमें आप क्या चाहते हैं, let me tell you this morning, और इस आज इस बारे में आपको बता दूं, Christianity is not a religion, और मसीहियत एक धर्म नहीं है. It's a relationship with God. ये परमेश्वर के साथ एक संबंध है. Hallelujah. Hallelujah. It's a relationship with God. ये परमेश्वर के साथ एक संबंध है. What are you seeking from God? और आप परमेश्वर से क्या खोज रहे हैं? And I believe this was Andrew and John. और मैं विश्वास करता हूँ कि अंद्रियास और यहूना था. These two disciples were there. और ये दो चेले वहाँ थे. They were seeking. They wanted a relationship with Jesus Christ. और वो यहाँ पे यीशु के साथ उस संबंध को चाहते थे. The Bible says, my friends. Bible कहता है मेरे मित्र. When you are walking with Jesus Christ. और जब आप यीशु के साथ आप चलते हैं. Then you get the relationship with Him. तो आप उनके साथ उस संबंध को पाते हैं. And then you get an atmosphere in your life. और आप अपने जीवन में उस माहौल को पाते हैं. Do you see this picture? This is a poly house farming. और आप इस तस्वीर को देख सकते हैं poly house farming है. Poly house farming in that, you know, they cover the plastic and then
they create an atmosphere where certain plants can grow. और एक polyhouse farming है जहाँ पे कुछ निश्चित पौधे उग सकते हैं और उसे घिरा जाता है. So all these plants will grow in the atmosphere. ताकि जो सारे पौधे हैं उसी माहौल में बढ़ सकें. Have to create an environment where this can grow. और वहाँ पे एक ऐसा माहौल बनना है ताकि वो वहाँ पे बढ़ सकें. And the Bible says. Bible कहता है. God said, "Let us make man in our own image." और परमेश्वर ने कहा कि चलो मनुष्य को अपने प्रतिरूप में बनाएं. You are created in the presence of God. और आप परमेश्वर की उपस्थिति में बनाए गए हैं. Hallelujah. Hallelujah. You are created in the presence of God. और परमेश्वर की उपस्थिति में आप बनाए गए हैं. As this plant can grow only in a certain environment. और जैसे कि जो पौधा है सिर्फ एक निश्चित माहौल में ही बन सकता है. In the same way, you are created to grow only and only in the presence of God. और इसलिए आप सिर्फ बनाए गए ताकि परमेश्वर की सिर्फ और सिर्फ उस उपस्थिति में बढ़े. Hallelujah. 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 So what are you seeking this morning? तो आप इस बार क्या खोज रहे हैं? Seek the relationship with God. परमेश्वर के साथ उस संबंध को आप ढूंढें. Have a wonderful devotion. और आप एक बहुत अच्छा तो मनन जीवन के समय हो. और आप एक प्रार्थना जीवन हो. Forgive each other. दूसरे को क्षमा करें. Bear with each other. और हम एक दूसरे के साथ. Love each other. दूसरे से प्यार करें. This is what a great environment. और यही सबसे अच्छा माहौल. And you need to create an environment where others can grow also. और आपको एक ऐसा माहौल बनाना है जहाँ दूसरे भी बढ़ सके. It is not only you have to grow. या ये सिर्फ आपको नहीं बढ़ना है. But in that environment, other also have to grow. और उस माहौल में दूसरे को भी बढ़ना जरूरी है. So Jesus is asking. और यीशु यह पूछ रहे हैं. What are you seeking, friends? और मित्र तुम क्या खोज रहे हो? I see you both are following me. और मैं देखता हूँ तुम दोनों मेरे पीछे आ रहे हो. What are you seeking? तुम क्या खोज रहे हो? This morning I will tell you. इस आज की सुबह मैं आपको बताना चाहता हूँ. Do you want to be effective? क्या प्रभावशाली बनना चाहते हैं? Yes, you want to be effective. हाँ, प्रभावशाली बनना चाहते हैं. Because every Christian has to be effective. हर एक मसीह को प्रभावशाली बनना है. Understand what you are seeking from Jesus. और आप उस चीज़ को समझें जो आप यीशु से चाहते हैं. Verse 29. और 29 पद. He said to them, "Come and see." And they came and saw where he was staying and remained with him that day. Now it was about 10th hour. तब उन्होंने आकर उसके रहने का स्थान देखा और उस दिन उसी के साथ रहे और यह 10वें घंटे के लगभग था. So in verse 38. और 38 पद में. When Jesus is asking, "What do you seek?" और यीशु जब पूछते हैं कि तुम क्या खोजते हो. So they told him. तो उन्होंने उसे कहा. Rabbi, Guru. मेरा भी गुरु. Where do you stay? तू कहाँ रहता है? Where are you staying? तू कहाँ रहता है? To see where you are staying. और मुझे देखना है कि आप कहाँ रहते हैं? Hallelujah. Hallelujah. Number second. और दूसरी बात. If you want to be effective in your life. आपने जीवन में अगर प्रभावशाली बनना चाहते हैं. You need to experience the change in your life. तो आपको उस बदलाव को अनुभव करना है. Experience the change in your life. आपने जीवन में उस बदलाव का अनुभव करें. If you are preaching. अगर प्रचार करते हैं. Preaching must change the preacher first. और जो प्रचार है प्रचारक को सबसे पहले बदलना चाहिए. Hallelujah. Hallelujah. And if you are singing, अगर आप गाते हैं, your song, you should listen your song first. और आप अपने गाने को पहले सबसे पहले सुनें. Your song should change your life. और आपका गीत आपके जीवन को बदलना चाहिए. I remember I was in Brazil. मैं याद करता हूँ मैं ब्राज़ील में था. I called one of my child. और मैं अपने बच्चों में से एक को मैंने जब बुलाया. Sir, hey guy. मैंने कहा है. You must listen your song. और कि तुम्हें अपने गाने को खुद ही सुनना चाहिए. I was listening his song in Brazil. और मैं उसके गीत को ब्राज़ील में सुन रहा. And I was so blessed. और मैं बहुत आशीषित था. And I called him here in India. और मैंने उसे यहाँ भारत में बुलाया. I said you should listen your song. और मैंने कहा कि तुम्हें अपने गीत सुनने चाहिए. If you listen your song, your life will change. अगर तुम अपने गीत को सुनोगे तो तुम्हारा जीवन बदल जाएगा. Hallelujah. Hallelujah. Sometimes we just prepare messages for others. और बहुत बार हम संदेश दूसरों के लिए तैयार करते हैं. We sing songs for others. हम गीत दूसरों के लिए गाते हैं. We give testimony so that other people think, oh, okay, yes, God has done something, it's my life. और हम गवाही इसलिए देते ताकि दूसरे सुने और हम बोले ओ ये मेरा जीवन है. If you want to have an effective life, my friends, experience the change with the relationship of Jesus Christ. और जब आप एक प्रभावशाली जीवन जीना चाहते हैं तो ईश्वर के साथ संबंध का आप अनुभव करें. Be the change. आप बदलाव बने. Everybody wants to change everybody. और हर एक कोई दूसरे को बदलना चाहते हैं. But nobody wants to change himself and herself. लेकिन कोई भी अपने आप को पहले नहीं बदलना चाहता. He said to them. और उसने उनसे कहा. Come and see. आकर देखो. They had a desire to see where the master is staying. और वो बहुत ज़्यादा जिज्ञासु थे कि उसके गुरु कहाँ रहते हैं. And he said, "Come and see." और उसने कहा कि आओ देखो. And they came
and saw Jesus Christ where he is staying. And not only that, they were there, but they stayed with him one day. That day, they spent time with Jesus Christ. That is the investigation that, that for everyone. और यही एक इन्वेस्टिगेशन है सबों के लिए. Come and find out what Jesus can do in your life. ओ आप आकर देखिए यीशु मसीह आपके लिए क्या करते हैं. Experience what he can do for you. और उस बात का अनुभव करें जो वो आपके लिए कर सकता है. You know, take your time, take risk in your life, make up your mind, and then come. और आप अपने मन में सोचे, आप खतरा उठाए और आप आए. Many times we just come and hear and go back. और बहुत बार हम आते हैं यहाँ सुनते हैं वापस चले जाते हैं. We get very excited. हम बहुत ज़्यादा उत्साहित हो जाते हैं. But we don't take a step to come to Jesus. लेकिन हम कदम नहीं उठाते यीशु के पास आने के लिए. We don't experience what Jesus has to offer to us. और हम उस बात को अनुभव नहीं करते जो यीशु मसीह हमें देना चाहता है. The Bible says. बाइबल कहता है. One day they stayed with Jesus. और एक दिन वो यीशु के साथ रहे. And that one day must have changed their life. और वो एक दिन में उनके जीवन को बदल दिया होगा. It has changed their life. और उनके जीवन को बदल दिया. It has changed the way they are think, they were thinking. और जिस तरीके से वो सोच रहे थे उसकी सोच को बदल दिया. It changed the way they were speaking and acting. और जिस प्रकार से वो काम करते थे और वो बोलते थे उसी तरीके को बदल दिया. You know, in your life you have an importance, you have a priorities. और आपके जीवन में आपका खुद का महत्व है और प्राथमिकता है. Your life is important. आपका जो जीवन महत्वपूर्ण है. Your time is important. आपका समय महत्वपूर्ण है. You need to give enough importance to those things which will matter to you for everlasting life. और मैं तो लेकिन आपको उन चीजों को सबसे ज्यादा आपको महत्व देना चाहिए जो आपके अनंत काल के लिए रहेगा. One time Jesus told them, "Come and see." और एक बार यीशु ने कहा कि आओ और देख लो. And the Bible says they went with Jesus Christ. और बाइबल बताती है कि वो यीशु के साथ चले गए. And they stayed with him that day. और वो यीशु के साथ उस दिन रहे. And you know what? The next invitation Jesus has given to them in the Mark chapter 1. और आपको पता है यीशु मसीह ने अगला जो निमंत्रण है वो मरकुस उसका अध्याय 1 में दिया. Come after me and I will make you become fishers of men. और तुम मेरे पीछे आओ और मैं तुम्हें मनुष्य को पकड़ने वाला बनाऊंगा. Once you experience the change, और जब आप एक बदलाव का अनुभव कर लेते हैं, you will go and make the change in the society. तो आप जाके अपने समाज में आप बदलाव को लाते हैं. We started a project called Feed the Need. और हम लोगों ने परियोजना शुरू की है Feed the Need. And we were thinking like, okay, you know, we were thinking about this. But many times when we think about the project, we think about the finance. और बहुत और मैं इस परियोजना के बारे में बहुत सोचा था. लेकिन जब हम किसी परियोजना के बारे में सोचते हैं, तो पैसों के बारे में सोचते हैं. We just think that, okay, if we have this, then we will do this. और हम यही सोचते हैं कि अगर हमारे पास ये होगा, तो ही हम वो करेंगे. If we have this, then we will be having this. अगर हमारे पास ये होगा तो हमारे पास वो शायद हो पाएगा. There is faith. और ये विश्वास है. By faith we launched this project. और विश्वास से हमने इस परियोजना का शुरुआत किया है. And you know what happened? आपको पता है क्या हुआ? It cost us 20 rupees to feed one hungry person on the street. और सिर्फ एक भूखे व्यक्ति को जो सड़क पे उसे खिलाने के लिए सिर्फ 20 रुपए लगता है. It takes 20 rupees. सिर्फ 20 रुपए. Somebody told me, well, there are hundreds of people are there whom you will feed. और एक व्यक्ति ने कहा कि अरे यहाँ तो वहाँ तो बहुत सारे 100 लोग हैं, तुम गिने के लिए खिलाओगे. 1000 people are there, 5000 people are there. हजार लोग हैं, 5000 लोग हैं. Can you feed 5000 people? क्या तुम 5000 लोगों को खिला सकते हो? No. मैंने कहा नहीं. You cannot feed 5000 people. 5000 तो नहीं खिला सकता. We can feed 5 people. लेकिन हम कम से 5 लोगों को खिला सकते हैं. Hallelujah. Hallelujah. We will make difference in the life of 5 people. हम 5 लोगों के जीवन में तो बदलाव ला सकते हैं. And now we are feeding 50-60 people. और अब हम 50-60 लोगों को. And our target is 100 people. हमारा जो लक्ष्य है वो 100. I tell you my friends that when you are on the street. मैं बताना चाहता हूं जब आप सड़क में होते हैं. And if somebody is hungry there. और जब आप कोई भूखा है. He does not bother that you have BTH, MTH, MD or doctorate. और तो कोई मतलब नहीं होता BTH की है, MTH की है या फिर डॉक्टर है. He doesn't bother what car you drive. और से कोई मतलब नहीं रखता कि आप कौन से. He is not interested in how many big sermons you have preached. और से कोई मतलब नहीं कि आपने कितने बड़े-बड़े संदेश प्रचार किए हैं. Lord, that person
person is interested, I'm hungry, somebody become Jesus to me, somebody give me the, you know, somebody show the love to me. और उसे सिर्फ इस बात से फर्क पड़ता है कि मैं भूखा हूँ और कोई मेरे ईश्वर बने और मेरी भूख को किसी खाने से तृप्त करे. Hallelujah. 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 That's why I say, don't say I go to the church. Just say we are the church and we meet here. और आप ऐसा नहीं करें और इसलिए मैं कहता हूँ कि आप ऐसा ना बोलें कि हम कलीसिया को जाते हैं लेकिन कहें कि मैं कलीसिया हूँ और हम यहाँ मिलने आते हैं. आप कलीसिया हैं. You are the church. आप कलीसिया हैं. Experience the change. और आप उस अनुभव को आप उस बदलाव का अनुभव करें. Change your mentality the way you are thinking now. अपने सारे मानसिकता जिस प्रकार से सोचते हैं उसे बदल ले. Jesus said, I will make you fishes of men. और यीशु ने कहा कि मैं तुझे मनुष्य का पकड़ने वाला बनाऊंगा. To be the fishes of men, we need to experience the change in our life first. और मनुष्य का पकड़ने वाला बनने से पहले हमें अपने जीवन में बदलाव करने का. I'm telling you how to be an effective person. मैं आपको बताता हूँ कि आपको कैसे प्रभावशाली बनना है. Number one, you should know what you want. आपको सबसे पहले जानना है कि आप क्या चाहते हैं. Number second, you should experience a change in your life. और दूसरी बात कि आपको बदलाव का अनुभव करना है अपने जीवन में. You need to start from somewhere. और आपको कहीं से तो शुरुआत करनी है. Somewhere we need to start. कहीं से तो शुरू करना है. We need to begin from somewhere. और पहले हमें कहीं से शुरुआत करनी है. The Bible is teaching us very clearly that we can be very effective in our life. और बाइबल हमें स्पष्ट रूप से बताती है कि हमें जीवन में प्रभावशाली बन सकते हैं. It all depends that what is priority to you. और ये सारी बातें उस पर निर्भर करती है कि आपकी प्राथमिकता क्या है. He invites us even today. और आज भी वो हमें निमंत्रित करता है. Come and see and know me, what I can do for you. और आके मुझे देखो और जानो कि मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ. I know you are struggling, you have a problem. मैं जानता हूँ कि आप समस्याओं में संघर्ष कर रहे हैं. But I have a skill to make you a conqueror. लेकिन मेरे पास ऐसी ताकत है कि मैं तुम्हें जीतने वाला जनरल बना लूं. I will transform you from victim mentality to victorious mentality. और मैं तुम्हारी मानसिकता जो शिकार वाली है उसे बदल कर मैं तुम्हारी विजयी मानसिकता को तुम्हें दे सकता हूँ. I will transform the way you are thinking. और जिस प्रकार से तुम सोच रहे हो उसे मैं बदल सकता हूँ. And I will do for you, but you need to take a step and ask, and see that where I'm staying and have a relationship with. और मैं तुम्हारे लिए कर सकता हूँ लेकिन तुम्हें पूछने की जरूरत है कि क्या मैं आकर उस जगह को देख सकता हूँ जहाँ आप रहते हैं. You know, two friends, they were talking. और एक बार दो मित्र बात कर रहे थे. There was one guy, he was a fisherman. और एक व्यक्ति मछुआरा था. And the other friend, और दूसरा मित्र, he was in police. और वो पुलिस में था. And this guy, the fisherman, he used to catch a lot of fishes. और ये जो मछुआरा है वो बहुत सारी मछलियां पकड़ा करता था. And this police was so surprised. और ये जो पुलिस है बहुत चकित हो गया. So one day he took off and went with him for fishing. और इसे एक दिन पुलिस ने छुट्टी ली और जाके मछली पकड़ने से साथ चला गया. And he said, okay, I want to see that how you are fishing, a lot of fish there. और मैं देखना चाहता हूँ कि आज तुम कितने सारे कैसे मछलियां पकड़ लेते हो. Well, I know in this area you are the best fisherman. क्योंकि मैं जानता हूँ इस जगह में सबसे अच्छे मछली. In very short time you catch a lot of fishes. और थोड़े समय में तो बहुत सारे मछलियां पकड़ लेते. The other friend said, let's go. और फिर दूसरे मित्र ने कहा ठीक है चलो. They went on the boat. और फिर वो नाव से गए. And this fisherman. और ये मछुआरा. He took a dynamite the rod. और फिर उसने एक डायनामाइटिक लाठी लिया. And that has a layers on the light. और उसमें प्रकाश था. And he just kept there. और the प्रकाश light. और फिर वो उसने रख दिया उसे. And the it was attractive attraction for a lot of fishes. और वो बहुत सारी मछलियों के लिए एक केंद्र बन गया आकर्षण का. So a lot of fishes came. और बहुत सारी मछलियां वहां आई. And he caught the fish. और फिर उसने मछली पकड़ लिया. And this man started saying. और इस व्यक्ति ने कहना शुरू किया. This is wrong. नहीं ये तो गलत है. This is against the law. ये तो कानून के विरुद्ध है. This will harm fish. और ये तो मछली को हानि पहुंचाएगा. You are going to eat the fish. What more harm it will be to the fish? और तो मछली खा जाओगे इससे तो क्या हानि हो सकता है? And he was murmuring for 2 hours. अब वो 2 घंटे तक बस बुड़बुड़ाता रहा. This is not the way that you should do it. ओ तुम्हें इस तरीके से नहीं करना चाहिए. You need to have a big net and lot of birds with you. और तुम्हारे पास बहुत सारा चारा बहुत बड़ा जाल होना चाहिए. This is the way that my forefathers used to do. और इसी प्रकार से मेरे पूर्वज किया करते थे. The way you are doing is wrong. और जो जिस प्रकार से तुम कर रहे हो गलत है. And he is giving him a lecture for 3 hours. और वो 3 घंटे तक बस भाषण झाड़ता रहा. This fisherman, he took the another dynamite rod. और ये जो मछुआरा है फिर से उस लाठी को ले लिया. And he gave to him. और उसे बोला तुम ले लो. So now stop talking. और तुम बोलना बंद करो. Start catching fish.
मछली पकाना शुरू करो. From 3 hours you are giving me a lecture, but you have not got one single fish by yourself. और तुम 3 घंटे से मुझे भाषण दिए जा रहे हो, लेकिन तुम एक भी मछली नहीं पकड़ सके. These are the people, those who have not experienced the change in the life. और यही वो लोग हैं जिन्होंने बदलाव का कभी अनुभव नहीं किया. If I have 50,000 monthly, I can do this and this and this. अगर मेरे पास 50,000 महीने आता, तो मैं वो और ये काम जरूर. If you are not satisfied in 5,000, अगर 5,000 में संतुष्ट नहीं है, you will never be satisfied in 50,000. तो कभी भी आप 50,000 में संतुष्ट नहीं हो सकते. Hallelujah. Hallelujah. This is what the principle is. और यही सिद्धांत है. Live a life, a joyful life. आप एक आनंद के जीवन को जिए. Live a life which will make a difference. और एक ऐसा जीवन जिए जो बदलाव को ला. You know what Paul says? आपको पता है पॉलस क्या कहता है? Paul says that I'm not saying I'm champion. और पॉलस बोलते हैं मैंने कहता मैं विजेता हूँ. But what I'm saying is, जो मैं बोलता हूँ ये है. I have learned to live in poverty. कि मैं गरीबी में मैं रहना सीख लिया. And I have learned to live in richness. और मैं बहुत धन की संपूर्णता में मैंने जीना. I have learned to live when I'm hungry. और मैं सीख लिया उस समय जीना जब मैं भूखा हूँ. I have learned to live when I have plenty. और जब मेरे पास सब कुछ है तो भी मैं जीना सीख लिया है. Friends, it takes lot of faith and lot of learning. और मित्रों इसके लिए बहुत सारे विश्वास और सीखने की जरूरत है. To learn. हमें सीखने की जरूरत है. To be happy and joyful in all the situations. ताकि हम सारे स्थिति में खुशी और आनंदित रहे. Hallelujah. Hallelujah. We're not a victim. Oh, this is bad. That is bad. That is bad. That is bad. और हम हमेशा में शिकायतें बन जाए ना बोले कि ये बुरा है वो भी बुरा सब बुरा है. Create atmosphere. आप एक माहौल को तैयार करें. Create environment. आप एक माहौल को तैयार करें. Plants can grow in certain environment and you can grow only in certain environment. और ये जो पौधे हैं वो एक निश्चित माहौल में बढ़ सकते हैं और आप भी सिर्फ एक निश्चित माहौल में. Jesus asked them, what do you seek? और यीशु ने पूछा तुम क्या खोजते हो? He said, okay, we want to see where you are staying. और उन्होंने कहा हम ये खोजते हैं कि आप कहाँ रहते हैं? They stayed with Jesus one day. और वो एक दिन यीशु के साथ रुके. And they experienced a change in their life. और उन्होंने बदलाव को अपने जीवन में अनुभव किया. And finally. और अंततः. Number three. और तीसरी बात. I told you if you want to be effective in your life. और मैंने आपको बोला अगर आपके जीवन में प्रभावशाली बनना चाहते हैं. Understand what you want. समझ ले कि आप क्या चाहते हैं. Number second, if you want to be effective in your life. दूसरी बात अगर आप प्रभावशाली बनना चाहते हैं. Experience the change in your life. अपने जीवन में बदलाव का अनुभव करें. Number third. तीसरी बात. If you want to be effective in your life. अगर आप अपने जीवन में प्रभावशाली बनना चाहते हैं. Share your experience with others. आपने अनुभव को दूसरों के साथ जरूर बांटें. Do not be selfish. और आप स्वार्थी ना बनें. I told you, Christian life is not only me and my family. और मैंने आपको पहले बोला कि मसीह जीवन मैं और मेरा परिवार सिर्फ नहीं है. That only, oh, that even animals do. और यहाँ तक कि वो काम जानवर भी करते हैं. But our life is so that from my life somebody should be benefited. और मेरा जीवन इसलिए ताकि मेरे जीवन से किसी को लाभ हो. Somebody should be influenced and impacted. और कोई मेरे द्वारा प्रभावित हो. If you want to be effective, अगर आप प्रभावित बनना चाहते हैं, प्रभावशाली बनना चाहते हैं, share the experience of change with other people. अपना जो अनुभव है इसे दूसरों के साथ. So Andrew and this John, they were changed. और ये अंद्रियास और यहूदा बदल गए. And the Bible says, बाइबल बताता है. If you see verse 40, अगर आप 40 पर देखते हैं. One of the two disciples who heard John speak and followed him was Andrew and Simon Peter's brother. And he first found his own brother Simon and said to him, "We have found the Messiah." 40 पर देखते हैं 41 पर उन दोनों में से जो यहूदा के बाद सुनकर यीशु के पीछे हो लिए थे एक तो शमौन पतरस का भाई अंद्रियास था. उसने पहले अपने सगे भाई शमौन से मिलकर उससे कहा कि हमको ख्रिस्त अर्थात मसीह मिल गया है. So he went to his own brother. और वो अपने खुद के भाई के पास गया. It's very difficult to give testimony to your own brother, right? ये बहुत मुश्किल है कि आपने सगे भाई को जाके गवाही दे. To your own family. आपने परिवार को गवाही दे. बनता है मुझे मालूम है सब. अब इस प्रकार से कहेंगे ओ बनता है हमको सब पता है. My elder brother, eldest brother is here. अब मेरा सबसे बड़े भाई यहाँ पे हैं. You know, I know that he has seen change in my life. मैं जानता हूँ कि उन्होंने मेरे जीवन में बदलाव. But it is very difficult to be a testimony in your own home. लेकिन ये बहुत मुश्किल है कि आपने घर में ही गवाही बने. But Andrew's life was changed. लेकिन अंद्रियास का जीवन यहाँ बदल गया. His brother Simon. और वो अपने भाई सिमोन के पास गया. First started giving testimony. सबसे पहले उसने गवाही देना शुरू किया. Started impacting his own family. और सबसे पहले अपने परिवार को भी प्रभावित.
प्रभावित करना शुरू किया एंड्रू वेंट एंड गॉट दैट बॉय टू जीसस अंद्रियास गया और उस बच्चे को यीशु के पास लाया सो एंड्रू हिज लाइफ वाज चेंज्ड अंद्रियास का जीवन बदल चुका था नॉट सेल्फिश नाउ और वो स्वार्थी नहीं रहा ही वांटेड टू शेयर एवरीथिंग विद अदर्स और वो सब कुछ दूसरों के साथ बांटना चाहता है ही ब्रॉट साइमन उसने शमौन को लाया एंड जीसस सेड फ्रॉम नाउ यू विल बी पीटर और यीशु ने कहा अब से तुम पतरस कहलाओगे साइमन मींस शमौन का मतलब है अनस्टेबल और अस्थिर Unstable, not consistent. और दृढ़ नहीं. But Jesus said, लेकिन यीशु ने कहा, You will be Peter now. अब से तुम पतरस होगे. You will be consistent now. और अब से तुम दृढ़ और You will be rock. और तुम चट्टान होगे. Andrew became very ordinary. और अंद्रियास बहुत साधारण बन गया. But Peter became extraordinary. लेकिन जो पतरस है वो असाधारण बन गया. Andrew made a wonderful, wonderful apostle. और अंद्रियास ने बहुत ही अच्छे अपुल्लस को बनाया हालेलुया हालेलुया ही ब्रॉट साइमन टू जीसस क्राइस्ट और उसने शमौन को यीशु में लाया एंड साइमन बिकेम हीरो अमंग ऑल और जो शमौन है वो सबका हीरो बन गया मेबी गॉड हैज पुट यू इन सम प्लेस हो सकता है परमेश्वर ने आपको कहीं रखा है टू इन्वेस्ट इन समबडीज लाइफ या किसी और के जीवन में निवेश करें डोंट ट्राई टू बी प्रीचर आप प्रचारक बनने की कोशिश ना डोंट ट्राई टू बी सिंगर और आप गायक बनने की कोशिश ना डोंट ट्राई टू बी व्हाट यू आर नॉट और वो जो आप नहीं है वो ना बने What God has given to you, put your whole concentration on that. और जो भी परमेश्वर ने आपको दिया है, उसपे सारा ध्यान लगाएं. Now, I told you this morning three things. और आज की सुबह मैंने आपको तीन बातें बताई. Number one. पहली बात. If you want to be effective in your life. अगर आप अपने जीवन में प्रभावशाली बनना चाहते हैं. Know what you want. आप जानें कि आप क्या चाहते हैं. Number second. दूसरी बात. If you want to be effective in your life. अगर आप अपने जीवन में प्रभावशाली बनना चाहते हैं. Experience change in your life. बदलाव अपने जीवन में अनुभव करें नंबर थर्ड तीसरी बात इफ यू वांट टू बी इफेक्टिव इन योर लाइफ अगर आप अपने जीवन में प्रभावशाली बनना चाहते हैं शेयर द चेंज विद अदर्स और उस अनुभव को दूसरों के साथ बांटें गॉड ब्लेस